2 सालों में पहली मर्तबा आज इनको हम दोबारा अपने राइट लोकेशन के ऊपर सेट कर रहे हैं। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो जौन से अब इनको ये तकलीफ दोबारा नहीं होगी। ऐसे पेशेंट जिनको शियाटिक प्रॉब्लम हो जाती है, सबसे पहले उनका सर्वाइकल स्पाइन को ठीक किया जाता है, क्योंकि ये तकरीबन जितनी भी शियाटिक प्रॉब्लम होती हैं ये सर्वाइकल स्पाइन की वजह से होती हैं। लेकिन लोग अक्सर जो होते हैं ना शियाटिक प्रॉब्लम को यहाँ टारगेट करते रहते हैं, जिसकी वजह से ये होती है कि वो ये प्रॉब्लम हल नहीं कर पाते। शियाटिक प्रॉब्लम को हल करने के लिए सर्वाइकल स्पाइन को ठीक करना बहुत ज़रूरी होता है। बिल्कुल। रिलैक्स, लंबे सांस। ओके, निकल गए यहाँ से प्लेट। आपको बात आई है? ओके बेटा, उठे आराम से। अब कैसे महसूस हो रहा है? हल्का हो गया है ना? You can feel much better now. अब दर्द की पोजीशन क्या है? बस ठीक है, हम जाते हैं। ओके, बैठ यहाँ बैठ। बहुत काम पड़ा है, आप फिक्र ना करें। ओके, ऊपर वाला हिस्सा गर्दन में रिलैक्सेशन आ गई है। ठीक है, थोरैसिक स्क्वाट में कोई रिलैक्सेशन मिली है आपको? खुल गई है ये जगह। अब लोअर बैक की तरफ अब आहिस्ता आहिस्ता हम रवाना होंगे इंशाल्लाह, वो भी सारा ठीक करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ना, आप ऐसे करें कि थोड़ा सा पीछे को दे, पीछे को ओके। इधर रखिए। होल्ड योर नेक जस्ट लाइक दिस। इस तरह गर्दन को होल्ड करें, जैक लगाएं। गर्दन को पीछे मेरी तरफ ड्रॉप कर दें। ओके, रनिंग करें फिलहाल। अब कैसे महसूस हो रहा है फिलहाल? जाएंगे, अभी हमने उसको हाथ भी नहीं लगाया, जाएंगे सारा ठीक करेंगे। ओके, बैठ जाए। ठीक है, वन साइडेड अब लेट जाए, एक साइड दो।
के स्टेप लिख लें, किसी ने पहले इस प्रोसेस को हैंडल किया, ठीक है। ओके, मूव लेफ्ट साइड। कोई टेंशन तो नहीं हो रही, कोई तकलीफ, रोजे के साथ परेशान तो नहीं हो रहे आप? थोड़ा सा इधर बटन पे करते हैं। ओके, थोड़ा सा पीछे, बस रख दी। दो सालों में पहली मर्तबा आज इनको हम दोबारा अपने राइट लोकेशन के ऊपर सेट कर रहे हैं। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो जौन सा अब इनको ये तकलीफ दोबारा नहीं होगी। ओके बिलाल, ओके रनिंग करें थोड़ी। अभी भी आप उठने में थोड़ा तरीके को फॉलो नहीं कर रहे हैं। थोड़ा सा मैं आपको फिर इंशाल्लाह इसके बारे में बताऊंगा, थोड़ी सी उसमें गलती है। अब बिलाल बताएं, पेन है? मैंने कैसे आप इजी बैठे हैं? ठीक है। अच्छा, इस तरह आपको क्या तकलीफ होती थी पहले? अगर इस तरह बैठते थे तो क्या होता? शदीद पेन शुरू हो जाता था, जैसे क्रैम्प्स पड़ते हैं, क्रैम्प्स रगें खींचने लगते हैं। ओके जी, इंशाल्लाह अब आप ऐसा करें कि उल्टा लेंगे। आवाज आई है आपको? ये आपका ईएम यानी कि जो है ना हिप्स बोन का एरिया रीसेट कर रहे हैं, रिस्टोर कर रहे हैं। इसके अंदर जो भी फैक्टर जो है ना अप एंड डाउन, चाहे वो वेट उठाने की वजह से हुए हैं या ऐसे ही जो है बहुत लोगों को जो है ना विटामिन्स की, कैल्शियम की कमी की वजह से भी हो सकता है। आपका रिप्स के जब बराबर हो गया, पहले इसमें सबलैक्सेशन थी, आपको शायद एहसास हुआ होगा जैसे जैसे मैं ठीक करता गया हूँ। ठीक है, यहाँ माइनर क्लिक महसूस हुआ है अभी। ठीक है, ये L4 और L5 के दरमियान जो है ना एक वेन आई हुई थी, वो अपनी जगह पर रीसेट हो गई है। आप रिस्टोर हो रहे हैं दोबारा इंशाल्लाह। ओके, उठे आप आराम से, उठे, रनिंग करें।
कैसे महसूस हो रहा है? वजनी क्यों हुए हैं? पूछें, सवाल करें, पूछें। आपको पता होगा। मैं बताता हूँ। पेशेंट को क्लियर करते जाएं, वो बिल्कुल खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। उसको क्लियर करना जरूरी होता है। वजनी इसलिए हो रहे हैं कि अरसाए 2 साल से इस एरिया की ब्लड सप्लाई डिस्टर्ब थी। अगर ये एक फॉर एग्जांपल एक बल्ब है, ये 220 के ऊपर जलता था, एक टांग मिसाल के तौर पे एक बल्ब है, ये 220 पे चलती थी, इसको 80 वोल्ट जाते थे, ठीक है। अब हमने जब ब्लड सप्लाई को पीछे से मोरे को जो सा रिस्टोर किया है, तो वो ब्लड सप्लाई दोबारा 220 के ऊपर चली गई है। तो अब वो उसके अंदर लिक्विड जो ब्लड आ रहा है, तो आपको लगता है कि भारी होगी। इज इट क्लियर? अब क्लियर हो गए मेरे ख्याल में। चले रनिंग करें, थोड़ी देर बाद वो बैलेंस हो जाएंगे तो आपको महसूस नहीं होगा। जैसे कि एक बर्तन खाली हो तो उसको उसके अंदर कोई चीज़ ना हो, जब आप उसमें पानी डालते हैं तो वो आहिस्ता आहिस्ता भारी होने लगे। लेकिन थोड़ी देर बाद क्योंकि वो आपका हाथ उसकी अहमियत के बराबर हो जाता है, उसको बर्दाश्त करने के, फिर वो ठीक हो जाता है। You can feel much better now. इंशाल्लाह। बैठ, अब सीधे लेट जाए, बिल्कुल बिल्कुल सीधे हो जाए, ठीक है। मैंने आपकी फॉर्म के अंदर डिफरेंट यहाँ देखे आप, ठीक है। यहाँ पर मैंने देखा था वो किस तरह, अब ये डिफरेंट क्लियर हो गए, सिर्फ 3 के साथ मिला है। अच्छा, एरिया आप बराबर हो, ठीक है, एरियो का फर्क निकाल दिया, ठीक है। अब आप ले जाए इस कान को पीछे मूव करें, ले जाए इस पोजीशन के अंदर कोई आपको पेन महसूस हो रहा है। हम इसे मैनुअल इंस्पेक्शन यानी चेकिंग कर रहे हैं इसकी। आप इस पोजीशन में, ओके, ठीक है। अच्छा, एक पोजीशन ऐसी होगी कि आपको उसमें शदीद दर्द होता होगा पहले, वो आपने कौन सी टांग अफेक्टेड थी? ये इसके अंदर पहली दफा की चाव लगा है। अब ये उसमें से नर्व को हम रिलीज कर रहे हैं। अब पहली दफा की तरह नहीं लगा, ठीक है। अब देखें, अब बिल्कुल रिलैक्स हो गया होगा, ठीक है, ओके। ये एक्सरसाइज आपने घर के ऊपर फॉलो करनी है। मैं आपको जो एक्सरसाइज बताऊंगा ध्यान में रखना। अभी एक्सरसाइज बताई नहीं है। इस पोजीशन में थोड़ा सा स्टिफनेस, खिंचाव महसूस हो रहा है, ठीक है। स्टिफनेस को ही दूर कर रहे हैं। दूसरी दफा पर अब उस तरह नहीं हुई, ठीक है। वजह ये थी कि इसके अंदर जो काफ़ी अरसे से नर्व जो कंप्रेस थी, खिंचाव का शिकार थी, वो मीट सेल के अंदर जो है ना, अब उनको हम दोबारा रिकवर कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, इस टांग को सीधा ले जाए, याद है कभी इस टांग को सीधा किया था? अच्छा, इसकी, हाँ, इसको अब यहाँ ये अब 90 डिग्री, अब 90 डिग्री के ऊपर कहीं पेन इधर खींचा हुआ है, ठीक है। जानबूझ कर किया है, तो जगह को आप जब अपनी जगह पर रिकवर करेंगे तो पेन थोड़ा सा महसूस तो होगा आपको। इस पोजीशन में कोई दर्द नहीं है, ठीक है, ओके। अच्छा, दोनों टांगों को फोल्ड करें, यहाँ मजबूत पकड़ें, मजबूत दोनों घुटनों को आपस में मिलाएं, मजबूत जितना कर सकते हैं। निकला है कोई क्लिक? किस साइड से निकला है?
दोनों, ठीक है। ये ईडियम स्पॉट के अंदर से निकला है। फिर मजबूत करें। अब तो रिकवर हुआ है मजीद। ठीक है। एक्सरसाइजेज जो आपने फॉलो करनी है शियाटिक प्रॉब्लम के लिए, उनको याद रखें, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने एक पाँव को फोल्ड करना है, जो हाथ में 10 टाइम रेपिटेशन, यानी 10 दफा दोनों टांगों को 1 by 1, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, then release। नेक्स्ट लेग को लेके, हाँ बिल्कुल इसको सीधा रखें। 10 तक गिनती गिननी है दिल के अंदर और फिर छोड़ देना 10 दफा 10 टाइम रिपीटेशन, ठीक हो गया। नेक्स्ट जो कि हम कर रहे हैं एक्सरसाइज, फिर इसको ले आए यहाँ। अब यहाँ पर रख के आपने इसको क्लॉक वाइज घुमाना है 10 टाइम एंड एंटी क्लॉक वाइज दोबारा, उल्टा घड़ियाल एंड सीधा घड़ियाल, ठीक है। और इसको यहाँ पर रखना है, अपनी जगह पर रख करें। आप करें, देखिए हम नर्व के अंदर जो सा खिंचाव पैदा हो रहा होगा, टांग के अंदर रखें, आपकी मूव हो रही है। जो अफेक्टेड टांग को करके देखें आप। हाँ, इब्तिदा में थोड़ी सी मुश्किल होगी, लेकिन आप आहिस्ता आहिस्ता उसके ऊपर अबूर हासिल करते जाएंगे, ठीक हो गया। 2 एक्सरसाइज है। थर्ड एक्सरसाइज, दोनों टांगों को फोल्ड करें, फोल्ड करें, फोल्ड करें। यहाँ पर दोनों को हाथ रखें, जबरदस्त किस्म का दबाव देके यहाँ 10 तक होल्ड करना है, ठीक हो गया। एक और एक्सरसाइज आपको मैं बता रहा हूँ, ये आपके साथ कोई हेल्प भी करवा सकता है और आप खुद भी कर सकते हैं। ये 90 डिग्री को हम कवर कर रहे हैं, 90। इसमें ये सीधा रख के और इसको क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज सर को नीचे रख, सर को रिलैक्स। इब्तिदा में जरूरी नहीं है कि हर चीज़ परफेक्ट हो जाए, ठीक है ना। आहिस्ता आहिस्ता आप अबूर हासिल कर लेंगे। इसमें आपके साथ कोई हेल्प भी करवा सकते हैं, ठीक हो गया। ये हो गई 3 एक्सरसाइज है आपकी। और नेक्स्ट आपको एक एक्सरसाइज बता रहा हूँ, आप उलट लेट जाए, बिल्कुल उल्टे लेट जाए, ठीक है। अब आपने यहाँ जो सा है, यहाँ हाथ थोड़े से पीछे वाले एरिया को उठाएं, सर को उठाएं और ऊपर की तरफ देखें। जहाँ आप दबाव आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर दबाव को डेवलप करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, देन मूव। फिर यहाँ जो है कुछ 5 सेकंड का वेट करके और फिर आपने जबरदस्ती करना है, ठीक है। दोबारा इसको 10 टाइम आपने रिपीट करना है। हाँ, आप ये करेंगे इंशाल्लाह। मैं ओके, ये एक्सरसाइज। अब आपको एक और एक्सरसाइज बता रहा हूँ, आप दोनों हाथों को यहाँ रख लें और उठाएं अपना, ठीक है। ये एक्सरसाइज भी जो है ना 10 दफा करनी है। ये आपने प्रेशर डेवलप करना है लोअर बैक के ऊपर, L4 L5 S1 के ऊपर। जब आप ये प्रेशर डेवलप करेंगे तो इन मोरों के अंदर अपनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुदरती सलाहियत डेवलप होने लग जाएगी, ठीक है। फिर नीचे चले जाएं 10 तक गिन के। 10 टाइम रेपिटेशन करनी है इंशाल्लाह। ऐसे पेशेंट जो शियाटिक प्रॉब्लम में मुब्तला हैं, वो इन एक्सरसाइज को अगर घर के ऊपर बआसानी फॉलो करें तो उनका ये शियाटिक प्रॉब्लम घर के ऊपर ही इंशाल्लाह दूर किया जा सकता है। ओके सर, उठे आराम से, चले नीचे आप नहीं करें। अब बिलाल कैसे महसूस हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको अब क्या प्रॉब्लम महसूस हो रही है, वो सीधी खुल के मुझसे बात करें। एक्सरसाइज करते हो। हाँ, मैं अब आपको, हाँ मैं चल रहा हूँ ना, ये हाँ
ये चाव होता है इधर से। अब खिंचाव है, अब ठीक है। बात को समझे, बैठे एक मिनट, बात को समझे, ठीक है। 2 सालों से असाइड 2 ईयर जी 360 कितने हो जाएंगे? 720 20 दिन उड़ा देते हैं। 700 दिनों में एक चीज कंप्रेशन का शिकार है। अगर मैं उंगली दिखाएं, इसके ऊपर रबड़ रिंग चलाता हूँ सिर्फ 1 घंटे के लिए, फिर उतार भी लेता हूँ तो आपको 2 घंटे लगेगा कि रबड़ रिंग अभी लगा हुआ है, ठीक है। उसको थोड़ी सी उसकी स्वेलिंग को, उसके जो स्ट्रक्चर को अपनी जगह पर ऊपर रिकवर करने में थोड़ा टाइम लगता है। हम ये समझते हैं कि डॉक्टर साहब ने जादू का रुमाल निकाला और ऐसे करेगा और पेशेंट दूसरी तरफ से ठीक होकर निकल आएगा। इस तरह मैं इसलिए आपको क्लियर कट में बताना चाहता हूँ, उसको रिकवर करने में थोड़ा सा इंशाल्लाह टाइम लगेगा, ठीक है। रनिंग करें इंशाल्लाह। मैं दोबारा आपकी और स्ट्रक्चर को सेट करता हूँ। आपका इसम शरीफ क्या है भाई? मोहम्मद फारूक। मोहम्मद फारूक, आपको बिलाल में कैसे तब्दीली नजर आ रही है? ठीक है आप लोग। बिलाल, आपको क्या तकलीफ महसूस होती है चलने फिरने में, उठने बैठने में? वो शेयर करें हमारे साथ। चलता तो मेरा दर्द शुरू हो जाता है, फिर आप वहीं बैठ जाते एक हैं। मिनट चलता रहा फिर। सर जी सारे दी परेशान रहते। अच्छा नहीं, कितने मिनट आप चल लेते थे? वैसे चलने में 20-25 मिनट चल लेता है, अच्छा। लेकिन जैसे चलता था 1-2 मिनट बाद हाँ। तो दर्द मेरा शुरू हो जाता अब आप काफी देर से यहाँ मैं आपको एक्सरसाइज करवा रहा हूँ, चलवा रहा हूँ, आपको कोई दर्द की अब सिचुएशन तो नहीं पैदा हुई? अभी दर्द की कोई सिचुएशन ठीक है, इंशाल्लाह हम राइट वे के ऊपर जा रहे हैं इंशाल्लाह। ओके बिलाल, बैठ जाइए। पीछे से हाँ। आपकी किस में है? इंशाल्लाह बस राइट लोकेशन पे आ गए। अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला को फजल फरमाए। होते हैं तकलीफ के दिन आ जाते हैं, वो हमेशा याद रहते हैं। वो अल्लाह ताला इसलिए देता है कि वो याद रखे बेबी के दिन। ओके, हाथ दिखाएं मुझे। पता चला है रिस्ट अपनी जगह से ही हुई थी। ओके बिलाल भाई, आप देखें शोल्डरों में कोई प्रॉब्लम आपको महसूस हो रही है? गर्दन के अंदर कोई प्रॉब्लम महसूस हो रही है? गर्दन बिल्कुल आपकी ईजी हो गई है। आप छोड़िए। ओके बिलाल भाई, चले ओके रनिंग करें।